الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يقول الإمام أبو داود رحمه الله بسم الله الرحمن الرحيم كتاب البيوع باب في التجارة يخالطها الحلف واللغو قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي وائل عن قيس بن أبي غرزة عن قيس بن أبي غرزة قال كنا في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم نسمى السماسرة فمر بنا النبي صلى الله عليه وسلم فسمانا باسم هو أحسن منه فقال يا معشر التجار إن البيع يحضره اللغو والحلف فشوبوه بالصدقة. مشايخ یہ حدیث آپ لوگوں کے سامنے ہے. ہاں تو کتاب البیوع, بیوع یہ بیع کی جمع ہے اور بیع کے معنی جانتے ہیں, باع یبیعو بیعن کے معنی بیچنا یعنی خرید و فروخت مراد ہے. تو کتاب بیوع اور باع یبیع بیعن اور اس کو یعنی خرید و فروخت کو, اس عمل کو کہا جاتا ہے بیع کہا جاتا ہے. اس کی ایک یعنی اس کو بیع کیوں کہتے ہیں, علماء بیان کرتے وجہ تسمیہ اس کا, یعنی کیونکہ جو بھی بائع اور مشتری ہوتا ہے خرید و فروخت وقت کیا کرتا ہے, وہ باع کہتے ہیں ہاتھ کو یعنی بازو کو, کیا کہا جاتا ہے باعن الباع. تو ہر کوئی اپنا بازو کیا ہے ہاتھ آگے بڑھاتا ہے کہ نہیں. ایک آدمی سامان دیتا ہے اور اس سے قیمت لیتا ہے تو ہر کوئی اس میں سے سامان لینے دینے کے لیے ہاتھ ہر کوئی اپنا باع بڑھاتا ہے, اسی لیے اس عمل کو بیع کہا جاتا ہے. تو کتاب البیوع خرید و فروخت کے احکام کا بیان ہو گیا کہ کتاب البیوع یعنی خرید و فروخت کے احکام و مسائل کی کتاب ہے, اس میں خرید و فروخت کے احکام اور اس کے مسائل بیان کیے جائیں گے. اس کے بعد ہے باب فی التجارتی, اس کو کیسے پڑھا جائے گا, اس کو دو طرح سے پڑھ سکتے ہیں آپ. دیکھیے نہیں باب فی التجارتی تو باب جو پڑھتے ہیں یعنی یہاں پر نکرہ کے ساتھ تو کیا ہوگا, گویا کہ یہ خبر ہے اور اس کی مبتدا محذوف ہے, یعنی ھذا باب فی التجارتی, ھذا باب فی التجارتی یخالطها الحلف واللغو. اور کبھی کبھی اس کو پڑھا جاتا ہے اور دوسری کتابوں میں, جیسے یہاں پر ہے تو بابن فی التجارتی, اور کبھی کہتے باب التجارتی اگر فی نہیں لکھا ہوا ہے کہیں پر اس طرح سے, تو کیسے پڑھیں گے اضافت کے ساتھ اس کو پڑھ سکتے ہیں باب التجارتی یخالطها. تو باب گویا کہ باب التجارتی مضاف ہے اور اس کے بعد تجارہ یہ مضاف الیہ ہوگا, ٹھیک ہے. اور گویا کہ یہ پورا جملہ جو ہے مضاف مضاف الیہ مل کر کے خبر ہے, یعنی ھذا باب التجارت یخالطها الحلف واللغو, یا اس سے پہلے مبتدا نہ مانے صرف اتنا ہی باب التجارت. تو اس کو اضافت کے ساتھ بھی پڑھا جاتا ہے اور بغیر اضافت کے بھی پڑھا جاتا ہے, ٹھیک ہے مشائخ. کیسے کال ڈسکنیکٹ ہو جاتی ہے, نہیں تو یہاں سے تو میں کچھ کرتا ہی نہیں ہوں, موبائل رکھ دیتا ہوں, دور رکھی ہوئی ہے موبائل, ٹھیک ہے ٹھیک. تو باب فی التجارتی یخالطها الحلف واللغو, یعنی یہ باب ہے تجارت کے بیان میں جس کے ساتھ قسم اور لغو باتیں مخلوط ہو جائیں. التجارہ, تجارت کسے کہتے ہیں؟ ہاں مشائخ, تجارت کسے کہتے ہیں؟ بزنس کرنا, یعنی خرید و فروخت مراد یہ خرید و فروخت. اور ایک ہوتا ہے دیکھیے بیع اور ایک ہوتا ہے اجارہ. بیع کے معنی جانتے ہیں خرید و فروخت, اور ایک ہوتا ہے اجارہ, اجارات, اجارہ کی جمع ہے. اور ایک چیز یہاں پر یہ بھی جان لیں کہ مصنف رحمہ اللہ یہاں پر بیوع کو جمع لائے ہیں, یعنی کتاب البیع بھی کہہ سکتے تھے کتاب البیع, یہاں پر بیوع کو جمع لائے ہیں. کیوں؟
क्योंकि बाय की बहुत सारी शक्लें हैं, बाय की बहुत सारी किस्में हैं, तो बहुत सारे अनवा और अकसाम के अतबार से यहाँ पर बयू की बहुत सारी सूरतें हैं, कई सूरतें हैं जो आगे हदीस में कुछ सूरतें बयान भी की जाएंगी, तो उन्हीं सूरतों का उन्हीं अकसाम का या असनाफ का अतबार करते हुए यहाँ पर बया की जमा लाई गई किताबुल बयू का बयान। तो बाबुन फि तिजारती युखालितुहल हल्फ वल्लगु, यहाँ पर मैंने एक चीज़ और जिक्र किया कि इजारा एक होता है, इजारा इजारा के माने किराया पर कोई चीज़ लेना, किराए पर कोई चीज़ लेना या देना, ठीक है, इजारा कहा जिसकी जमा इजारात। और बय को शरी यानी बय की जो तारीफ़ है शरई, यहाँ पर तो लोगों ही माना हो गया ये, और शरई तारीफ़ इसकी करते हैं इस्तलाहन, कहते हैं मुबादलत मालिन बिमालिन अलत तअबीद, या मुबादलत मालिन बिमालिन बितरागी। कई तारीफ अलमान इसकी की है, एक तारीफ ये है कि मुबादलत मालिन बिमालिन बितरागी, माल के ज़रिए से माल का मुबादला करना रजामंदी के साथ, यानी बाय और मुश्तरी दोनों राज़ी हों और आपस में वो एक माल दे करके दूसरा माल ले, इस तरह से मुबादला कर लें, इसी को क्या कहा जाता है, बय कहा जाता है। और इजारा जो होता है, इजारा किराया जिसको कहते हैं, वो क्या होता है, अक़दुन अला मनफ़ातिन, मनफ़ात पर फ़ायदे पर क्या करना, मुआमला करना, जिसको कह सकते हैं तमलीकुल मनफ़ाती इला अजलिन मालूमिन या मुहद्ददिन, मनफ़ात या फ़ायदे का मालिक बनाना दूसरे को किसी ख़ास या मालूम मुद्दत तक के लिए, इसको कहते हैं इजारा। मसलन जैसे इजारा में क्या होता है, बय और इजारा में थोड़ा सा फ़र्क है, बय के अंदर ये बय का ताल्लुक ये अयान से है, अशिया से है, ठीक है, अयान से, और इजारा का ताल्लुक मनफात से होता है। तो बय में माल के ज़रिए से माल को कम मुबादला किया जाता है, और इजारा में माल का मुबादला नहीं होता है, एक तरफ से मसलन कोई उसकी उजरत देता है, दूसरे तरफ से उस माल की मनफात पे यानी मामला तय होता है, माल की मनफात पे, जैसे मसलन कोई आदमी घर जो है किराए पर ले, तो घर जो आदमी किराए पर लेता है उसके मुकाबले में उजरत देता है, तो उस उजरत के मुकाबले में घर का मालिक हो जाता है, घर का मालिक नहीं होता, किस चीज़ का मालिक होता है वो, जितनी मुद्दत तक के लिए यानी बात हुई है, उस मामला तय हुआ है, इत्तेफाक हुआ है, उतनी मुद्दत तक उस घर से क्या है वो फ़ायदा उठा सकता है। तो मनफात पर फ़ायदे पर उस चीज़ या उस शय की मनफात और फ़ायदे पर क्या होता है, मामला तय होता है। ये फ़र्क है इजारा और बय में। और देखिए ख़रीदो फरोख्त का जो मामला है बय को, यानी बय ये किताब व सुन्नत और इजमा और अक़ल सलीम हर एतबार से क्या है, ये जायज़ और हलाल है बय, क़ुरान से भी साबित है इसकी हिल्लत, अहादीस से, जैसा कि पढ़ेंगे यहाँ पर हदीसें आप, इसी तरह से उलमा का उम्मत का इजमा है इसके जवाज पर, और अक़ल सलीम के भी ख़िलाफ़ नहीं है, अक़ल सलीम भी इस बात की मानती है कि यानी बय को क्या होना चाहिए, जायज़ होना चाहिए। क्यों, क्योंकि इंसानी ज़रूरियात में से है, लोगों के पास मतलब एक आदमी है उसके पास कोई चीज़ है, तो उसकी जो ज़रूरतें हैं, बाज़ ज़रूरतें उसकी दूसरों के पास होती हैं, दूसरों के सामान से मुतालिक होती हैं, जैसे एक आदमी के पास पैसा है, उसके पास खाने पीने की चीज़ नहीं है, एक आदमी के पास खाने पीने की चीज़ मौजूद है, उसके पास मसलन बर्तन नहीं है या कोई और सामान नहीं है, तो क्या करता है, उस गल्ले को बेच करके कीमत हासिल करता है उसकी, और उस कीमत से दूसरा सामान ख़रीदता है। और एक आदमी के पास पैसा है, उसको खाने पीने की ज़रूरत है, तो किसी के पास कुछ है, किसी के पास कुछ है, और जो ज़रूरतें यानी जो उसकी हाजात हैं वो दूसरे के पास मौजूद हैं, जो चीज़ें हैं, तो आदमी उसको खर्च नहीं कर रहा, उसको यूं ही देगा नहीं बगैर किसी कीमत के, तो फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या तरीक़ा मतलब हमारे लिए हलाल किया है कि हम उसको बय के तरीके से हासिल कर सकते हैं, उसकी कीमत दे करके हम उस माल को जिसकी हमें ज़रूरत है उसकी कीमत दे करके, माल दे करके हम वो सामान हासिल कर सकते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया अहल्लल्लाहुल बैया व हर्रमर रिबा, अल्लाह ताला ने बैय को हलाल करार दिया है और सूद को हराम करार दिया है।
तो बैअ ये हलाल है, लेकिन उसके कई शुरूत हैं जो हम इन हदीस में आगे इंशाल्लाह पढ़ेंगे, और बहुत सारी उसकी सूरतें ऐसी हैं जो यानी बैअ के यानी हलाल होने की, ख़रीद फरोख्त के हलाल होने की जो शुरूत हैं, कुछ मवानिअ हैं, अगर वो मानिअ पाया जाए तो कभी वो बैअ हलाल नहीं होगा, अगर वो मानिअ है उसके कुछ शुरूत हैं, अगर शुरूत नहीं पाए जाते हैं तो फिर बैअ हराम होगा, हलाल नहीं होगा, आगे इंशाल्लाह हदीस में वो पढ़ेंगे। तो इस किताब के अंदर हम ख़रीद फरोख्त के अहकाम मसाइल पढ़ेंगे इंशाल्लाह। बाब जो है यहाँ पर इमाम अबू दाऊद रहमान ने जो बाब कायम किया है, बाब उन फ़ित तिजारत युखालितुहा अलहल्फ़ वल्लग़्व, तिजारत में अगर लग़्व, हल्फ हल्फ माने कसम खाना, और लग़्व माने बेजा बात, ला यानी बात, ऐसा कलाम जिसका कोई फ़ायदा ना हो, और हल्फ के माने कसम, तो ऐसी तिजारत, और युखालितो खालता, युखालितो मुखालतन के माने मखलूत होना, मिल जाना, ऐसी तिजारत जिसमें झूठ या कसम और लग़्व बातें शामिल हों, उसका बयान, तिजारत जिसके साथ कसम और लग़्व बातें मिली हुई हों उस तिजारत के अंदर, तो उस तिजारत का बयान, उस तिजारत का क्या हुक्म है, ठीक है, उसका उसको इस हदीस के अंदर, इस बाब के अंदर बयान किया जाएगा। समझ गए, इस तिजारत जिसमें लग़्व, मसलन जैसे लोग ख़रीदो फरोख्त करते हैं, तिजारत करते हैं, तो तिजारत के दौरान क्या करता है इंसान, कुछ ऐसी बातें भी, जो बायअ होता है, बेचने वाला होता है, ऐसी बातें करता है जिसका वहाँ पर जिक्र करना मुनासिब नहीं है, वो लग़्व बातें हैं, यानी बातें, यानी चिकनी चिपड़ी बातें करना, बेजा जो है अपने सामान की तारीफ़ करना, जिससे आदमी क्या होता है, मुश्तरी ख़रीदने वाला उस सामान के ख़रीदने की तरफ मायल हो जाता है, और फिर आदमी क्या करता है, उसमें कसमें खाता है, कसम खा के अपने सामान को बेचता है कि नहीं ऐसा। तो दौरान तिजारत, ख़रीद व फरोख्त के दौरान आदमी कसम खाता, और उन कसमों में बाज़ कसमें तो झूठी भी होती हैं, झूठी कसम खा करके अपने सामान को बेचता है, और बसा औक़ात सही कसम खाता है, नहीं सच्ची कसम खाता, मतलब कि ये सामान मैं इतने में 100 रुपये में ख़रीद के लाऊँ, अल्लाह की कसम मैंने 100 रुपये ही में ख़रीदा, और इसको मैं 105 में या 110 में बेच रहा हूँ, तो ठीक है वहाँ पर कसम खा रहा, सही खा रहा, लेकिन एक आदमी जो उस सामान को ख़रीदने की उसकी तबीयत नहीं जा रही है, या वो नहीं ख़रीदना चाहता है, तो बायअ के महज इस सही सच्ची कसम खाने की वजह से क्या हो जाता है, वो सामान ख़रीद लेता है कि नहीं ख़रीद लेता, उसके ख़रीदने की तरफ मायल हो जाता है। और कभी कभी तो यानी कुछ लोग ऐसे जो यानी होशियार होते हैं, चालाक होते हैं बेचने वाले और इस तरह तिजारत करने वाले लोग, तो उसमें झूठ और मलम्मा साजी, चिकनी चिपड़ी बातें करके क्या करते हैं, जो ख़रीदने वाला होता है सामान को, ख़रीदार बेचारा, उसको अपनी तरफ मायल कर लेते हैं, और वो माल के या सामान के ख़रीदने पर वो मायल हो जाता है, झुक जाता है, जबकि उसका इरादा नहीं होता ख़रीदने का। और कभी कभी तो ये तो कभी इस तरह से झूठी कसमें खाते हैं या बेजा तारीफ़ करते हैं झूठ बोल करके, जिससे आदमी क्या करता है, धोखे में आकर के सामान ख़रीद लेता है जो कि हराम है। और कभी कभी कुछ कम नुकसान होता है उसमें, मसलन आदमी सच्ची तारीफ़ ही करता है सामान की, या यूँ ही लायानी बातें करता है जिसका कोई वहाँ पर जिक्र करना कोई फायदा आदमी, क्योंकि देखिए बेचने वाला और ख़रीदने वाला क्या होता है, बिल्कुल आज़ाद होते हैं, दोनों को बिल्कुल आज़ादी है कि सामने जो सामान ख़रीदने वाला है वो बिल्कुल आज़ाद, सामान को देख करके परख करके उसकी तबीयत चाहे तो ख़रीदे, चाहे तो ना ख़रीदे। अब वहाँ पर बेचने वाले को नहीं चाहिए कि बेजा तारीफ़ करे बिला वजह कि ये सामान ऐसा है ले लीजिए, ये फ़ायदा वो फ़ायदा इसमें ऐसा है कहीं नहीं मिलेगा, तो आदमी क्या करता है इन सब बातों में आकर के सामान को ख़रीद लेता है, जो कि एक तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाराज़गी का सबब है, ठीक है। तो आदमी वहाँ पर लग वो बातें बोलता है, इसी तरह से कसमें खाता है, कभी सच्ची कसम भी खाता है जिससे आदमी को अपनी तरफ मायल कर लेता है, जो कि वहाँ पर उसको कसम नहीं खिलाया जा रहा है, बिला वजह कसम खा रहा है, और कभी कभी उसमें यहाँ तक कि आदमी झूठी कसमें भी खा जाता है। तो ऐसी तिजारत का फिर क्या हुक्म है, ऐसे ख़रीदो फरोख्त या लेन देन का क्या हुक्म है, आदमी ऐसी तिजारत करे जिसमें बेजा बातें करे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काला हद्दथना, इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह फरमाते हैं, हद्दथना मुसद्ददुन, मुसद्दद, हद्दथना मुसद्दद, मुसद्दद इब्ने मुसरहद अल बसरी हैं, सिकार अब ये इमाम अबू दाऊद के शेख हैं, मुसद्दद बिन मुसरहद अल बसरी, इनकी हदीस इमाम बुखारी रहमतुल्लाह, इसी तरह अबू दाऊद, तिर्मिज़ी, नसाई वगैरह ने इनसे हदीसें रवायत की हैं, यानी गोया कि इन सब के शेख हैं ये।
قال حدثنا ابو معاويه عن الاعمش. اس کے علاوہ بھی آپ لوگ حدیث کتاب پڑھتے ہیں، جامع ترمذی پڑھتے ہیں، ہاں کئی کتاب پڑھتے ہیں، ہاں ترمذی بھی، ابن ماجہ بھی، ہاں پڑھتے ہیں. کیا ترجمہ کیا جاتا ہے اس کا سند کا؟ حدثنا مسدد حدثنا ابو معاویہ عن الاعمش. دیکھیے اس کو پڑھنے کا ایک طریقہ ہے، بتایا گیا ہوگا آپ لوگوں کو اگر کتاب آپ نے شروع کر دی ہوگی تو. حدثنا جو حدثا ہے اور نہ یہ متکلم، اور حدثا فعل ماضی ہے. حدثنا ہم سے بیان کیا، کس نے بیان کیا؟ حدثا کا فاعل آگے آ رہا مسدد، مسدد نے، ٹھیک ہے. مسدد کون کہہ رہے ہیں کہ حدثنا کون کہہ رہے ہیں یہاں پر؟ ہم سے بیان کیا مسدد نے، ہاں. تو امام ابو داؤد، اسی لیے اس کے بعد پھر لکھا ہوا حدثنا ابو معاویہ. حدثنا، یہ حدثنا کون کہہ رہے ہیں؟ مسدد کہہ رہے ہیں. اسی لیے دیکھیے لکھنے میں محدثین رحمہ اللہ یہاں پر قالا نہیں لکھتے ہیں، لیکن پڑھتے ہیں جب حدیث کو تو حدثا سے پہلے یا اخبرنا حدثنا سے پہلے کیا پڑھا جاتا ہے؟ قالا پڑھا جاتا ہے. تو آپ جب بھی حدیث پڑھنا شروع کریں گے تو آپ شروع میں کیا کہیں گے؟ قال الامام ابو داؤد رحمہ اللہ حدثنا مسدد قال حدثنا ابو معاویہ عن الاعمش. شروع میں ساری باتیں بتا رہا ہوں، آگے انشاءاللہ بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، صرف یعنی مسلسل تسلسل کے ساتھ پڑھتے چلے جائیں گے، ٹھیک ہے. شروع میں ساری باتیں جاننا ضروری ہے. تو بتایا رہا تھا کہ آپ جب حدیث پڑھنا شروع کریں گے تو کہیں گے قالا، یا تو آپ صرف قالا کہیں تو معنی کیا ہوگا، یعنی گویا کی ضمیر ابو داؤد کی طرف لوٹ رہی ہے، مراد یہاں پر ابو داؤد رحمہ اللہ شروع میں، یا آپ وہاں پر صراحت کر دیں قال الامام ابو داؤد رحمہ اللہ حدثنا مسدد، یعنی امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے فرمایا کہ ہم سے مسدد نے حدیث بیان کی، ہم سے مسدد نے بیان کیا. اب اس کے بعد پھر کہیں گے قالا، تو اس قالا کے فائل کون ہوں گے؟ قالا کا فائل کیا ہے یہاں پر؟ مسدد. کہاں مسدد؟ فائل پہلے آتا کہ پیچھے رہتا ہے؟ فائل بعد میں آتا ہے، فعل سے پہلے فائل ہوتا ہے کہ بعد میں؟ فعل کے بعد آتا ہے تو معلوم ہے، تو پھر کیسے پیچھے؟ ہاں پہلے ہو گیا فائل. کتنے لوگ لائن پر ہیں؟ کوئی بھی بتائے. ایوب، ایوب موجود؟ ابھی تو لائن پہ تھے ایوب. عمیر، فیاض، ہاں. یہاں اگر ہم کہیں گے حدثنا مسدد قال حدثنا، تو قال کا فائل کیا ہوگا یہاں پر؟ ٹھیک ہے مسدد نے کہا، لیکن فائل کا کیا ہے یہاں پر؟ ہاں تو ہمیشہ یاد رہے یہ، نہ پڑھتے ہیں آپ لوگ، قالا میں ہوا ضمیر ہے فائل، یہ نہیں کہیں گے مسدد فائل ہے، کیونکہ فائل ہمیشہ بعد ہی میں رہتا ہے. تو کہیں گے قالا میں ہوا ضمیر فائل ہے، جو ہاں ضمیر جو ہے لوٹ رہی ہے مسدد کی طرف. اسی طرح سے آگے بھی، تو میں بتا رہا تھا قال حدثنا، یعنی قال الامام ابو داؤد حدثنا مسدد قال حدثنا ابو معاویہ عن الاعمش. تو چاہے جہاں بھی حدثنا یا اخبرنا لکھا ہوا آئے اس سے پہلے آپ کو کیا پڑھنا، اگر لکھا ہوا تو ٹھیک ہے، نہیں لکھا ہوا تب بھی آپ کو کیا پڑھنا ہے؟ قالا. عن سے پہلے نہیں پڑھیں گے، عن سے پہلے جہاں عن رہتا تو کیا معنی ہوتا وہاں پر؟ جیسے ابو معاویہ تھا عن الاعمش، حدثنا ابو معاویہ عن الاعمش، تو عن سے پہلے قالا نہیں پڑھیں گے، وہاں پر کیا محذوف ہوتا ہے؟ روا محذوف ہوتا ہے، یا یروی محذوف ہوتا ہے، ٹھیک ہے. روا یا چاہے ماضی کا صیغہ کہیں یا مضارع کا صیغہ کہیں، ٹھیک ہے. تو کیا معنی ہوگا؟ حدثنا ابو معاویہ عن الاعمش، یعنی روا من، یعنی ابو معاویہ عن الاعمش، انہوں نے روایت کیا کس سے؟ اعمش سے. عن ابی وائل، انہوں نے روایت کیا کس سے؟ ابو وائل سے، ٹھیک ہے. تو جہاں عن ہوگا اس سے پہلے روا، لیکن وہاں روا نہیں پڑھا جاتا ہے،
लेकिन हद्दथना या अखबरना से पहले काला पढ़ा जाता है। मुहद्दिसीन लिखते नहीं थे लेकिन वहाँ पर काला जब पढ़ते थे हदीस को तो काला पढ़ते थे। तो तर्जमा इसका करेंगे, हद्दथना मुसद्ददुन, इमाम दाऊद कहते हैं कि हमसे हदीस मुसद्दद ने बयान किया जिनका नाम है मुसद्दद इब्न मुसरहद अलबसरी और ये सिका रावी हैं। सिका किसको कहते हैं? सिका जो रावी आदिल हो, तामुज़ब्त हो, आदिल हो और तामुज़ब्त, जिसकी हदीस सही लिजाती होती है। अगर रावी सिका है तो हदीस उसकी क्या होगी? सही होगी। हद्दथना अबू मुआविया यानी काला हद्दथना, काला यानी मुसद्दद ने कहा कि हमसे हदीस बयान किया है अबू मुआविया ने। ये अबू मुआविया हैं, इनकी कुन्नियत है, नाम है इनका मोहम्मद बिन खाजिम अज़रीर। अज़रीर, ग़रीर माने नाबीना। मोहम्मद बिन खाजिम अज़रीर ये भी सिका है, रावी हैं। अनिल अमश रिवायत करते हैं, ये किससे? अबू मुआविया रिवायत करते हैं अमश से। ये सुलेमान बिन मेहरान अलकाहली हैं, इनका नाम है सुलेमान बिन मेहरान, ये भी सिका हैं। अन अबी वाइल, अबू वाइल इनका नाम है शकीक बिन सलमा, शकीक बिन सलमा ये भी सिका है और मुखज़रम है। सिकतुन मुखज़रमुन, मुखज़रम किसे कहते हैं मशाइख? मुखज़रम मुझे कल बताइएगा आप लोग, या व्हाट्सएप पे मेरे पर्सनल पे, हर कोई जितने लोग सुन रहे हैं जितने क्लास में हैं, मुखज़रम किसे कहते हैं? मुखज़रम मीम खा ज़ाद रा मीम, मुखज़रम किसको कहते हैं? ये जवाब आप लोग तलाश करके इसका व्हाट्सएप पे पर्सनल पे मेरे भेजेंगे, ठीक है? तो ये सिका शकीक बिन सलमा। रिवायत करते हैं ये किससे? अन कैस इब्न अबी गराज़ता, अन कैस इब्न अबी गराज़ता रज़ी अल्लाहु अन्हु, ये सहाबी हैं। काला इन्होंने फरमाया, कुन्ना फ़ी अहदि रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नुसम्मा अस्समासिरा, कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कहे जाते थे समासिरा, यानी हमको कहा जाता था, हमें नाम दिया जाता था, क्या? समासिरा। समासिरा माने क्या होता है? हाँ मशाइख, सिमसार की जमा है समासिरा। ये सुन रहे हैं कि नहीं आप लोग? समासिरा ये सिमसार की, हेलो, हाँ सुन रहे हैं आप लोग मुझे? हाँ, तो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हम ताजिरों को, यानी जो तिजारत करने वाले लोग होते थे, हमको क्या कहा जाता था? नुसम्मा, हमें कहा जाता था समासिरा। और समासिरा ये सिमसार की जमा है, जिसके माने होते हैं दलाल के, इसको दलाल कहते हैं। दलाल किसे कहा जाता है? जो बाएँ और मुश्तरी के दरमियान दोनों को मिलाता है, बाएँ और मुश्तरी को मिलाता है, यानी उनसे मामला करवाता है, जो बीच में वास्ता होता है उसको क्या कहा जाता है? मसलन कोई आदमी ज़मीन ख़रीदना चाहता है तो बीच में कोई वास्ता होता है, वो जाकर किससे बात करता है कि फ़लाँ साहब ज़मीन बेच रहे हैं, इतने में बेच रहे हैं, वो जाकर उनसे बात करता है कि हाँ ये ज़मीन ऐसी है वैसी है, ठीक है, दोनों को मिलाता है और सामान वो बेचवाता है, तो उसको क्या कहते हैं? दलाल कहते हैं। तो उसी को समासरा कहा जाता। तो हमें जो, यानी हम खरीदो फरोख्त जो ताजिर हुआ करते थे, तजारत करते थे, हमको क्या कहा जाता था? दलाल कहा जाता था या समासरा कहा जाता था अरबी ज़बान में। फ़मर्र बिना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर हमारे पास से हुआ। फ़समाना बिस्मिन हुआ अहसनु मिन्हु, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ऐसा नाम दिया जो कि उससे बेहतर नाम था, हमें इससे बेहतर नाम दिया। क्या कहा आपने? फरमाया, या माशरत तुजार, ए तिजारत करने वालों की जमात, ए तुजार की जमात, ठीक है, यानी ख़रीदो फरोख्त और लेन देन करने वालों की जमात, यानी ताजिरों की जमात कहा। तो आपने क्या नाम दिया? समासरा की जगह पे तुजार, जो ताजिर की जमा है। और उनको ख़िताब करके फरमाया, इन्नल बैअ यहज़ुरुहु लग़्वु वल हल्फु फशूबूहु बिस्सदक़ति, कि ख़रीदो फरोख्त और लेन देन में बहुत सी बेजा बातें होती हैं,
या हज़ुरहू उसमें हाजिर होती हैं, यानी मौजूद होती हैं, उसमें आती हैं, मौजूद होती हैं। कौन सी बातें? लग़व बातें, बेजा बातें, लायानी बातें। वल हल्फ़ और कस्में, बहुत सी कस्में उसमें शामिल होती हैं, यानी उसके अंदर कस्में खाई जाती हैं। फशूबू हो, शाबा या शूबो के माने होता है मिलाना, शामिल करना, इसी से बोला जाता है शायबा। शायबा के माने मिलावट को कहा जाता है। फला इसमें किसी चीज़ का शायबा नहीं है, यानी मिलावट नहीं है, तो उसी से है शूबू, अम्र का सेगा है। तो बैअ में मिला, बैअ को किससे मिला दो? सदका से, बिस सदकती, उसमें सदका मिला लिया करो। तो बैअ में कैसे सदका मिला लिया करो? यानी तजारत करते हो और तजारत में बहुत सारी लायानी बातें बोलनी पड़ती हैं, तुम कसमें भी खाया करते हो बिलावजह, तो ये क्या है? अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाराज़गी का सबब है ये, इससे इंसान गुनहगार होता है। बिन हुस्न इस्लामिल मरई तर्कुहु मा ला यानी, इंसान को लायानी बातें से बचना चाहिए। तो तजारत में क्या करते हैं, बहुत से ऐसे गुनाहों के मुर्तकिब हो जाते हैं जो उन्हें नहीं करना चाहिए, कभी झूठी कसम खा करके या बेजा सामान की तारीफ करके ख़रीदने वालों को सामान की तरफ मायल कर देना जो कि वहाँ पर नहीं करना चाहिए था, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन को नाराज़ करने का सबब है। ये सारी बातें तजारत में होती हैं। तो उसके साथ जब क्या करोगे, सदका मिला लोगे, तो क्या होगा? ये सदका उस गुनाह को ख़त्म कर देगा, ये सदका उस गुनाह को ख़त्म कर देगा। एक और हदीस में अल्लाह उसने फरमाया कि क्या करता है, यानी झूठी कसम खाना या बहुत ज़्यादा कसम खाना ख़रीदो फरोख्त के अंदर क्या करता है, उसकी बरकत को ख़त्म कर दिया जाता है। तो कसम जो है ये तजारत की बरकतों को ख़त्म कर देता है, लेकिन आदमी तजारत के बाद अपने माल में से कुछ सदका अगर कर देता है, अल्लाह के रास्ते में खर्च कर देता है, फ़करा मसाकिन पर खर्च कर देता है उस तजारत में से, तो फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन इस तजारत के सबब क्या करेगा, उनके इन गुनाहों को मिटा देगा और जो माल से बरकत के उठ जाने का सबब है वो दूर हो जाएगा, और अल्लाह रब्बुल आलमीन फिर इस सदक़े के बदले में उनके माल में बरकत अता फरमाएगा। जैसे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है, इन्नल हसनात युज़हिबन सय्यिआत, यानी नेकियां गुनाहों को मिटा देती हैं। इंसान से कुछ छोटी मोटी गुनाह हो जाए इस तरह से, तो उसके बाद अगर नेकी कर लेता है तो उस नेकी से वो गुनाह मिट जाते हैं। ठीक है मशाइख, ये हदीस है। अब इस हदीस में एक और मसला है, इस हदीस से बाज़ उलमा ने इस्तदलाल किया है कि सामान तजारत, जो तजारती सामान होते हैं, यानी जो तजारत के लिए जो सामान, कोई भी सामान हो, कपड़ा लत्ता या किराने का सामान हो, जो खाने पीने की चीज़ें होती, कोई भी सामान हो जो आदमी जिससे तजारत करता है, तो कहते हैं तजारत के सामान में ज़कात नहीं है, तजारत के सामान में ज़कात नहीं है। इंशाल्लाह टाइम ज़्यादा हो रहा है, इस मसले पर कल गुफ्तगू करेंगे कि कहाँ से उन्होंने इस्तदलाल किया, कैसे इस्तदलाल किया कि तजारत में ज़कात, तजारत के सामान में ज़कात वाजिब नहीं, सिर्फ उसमें सदका है, ये कहाँ से इस्तदलाल किया, और फिर उनका इस्तदलाल सही है या नहीं सही है, उसका जवाब फिर क्या होगा, इंशाल्लाह कल बयान करेंगे।